ये है हमारी ज़ेब्रा फिंचेस। आज आपको ज़ेब्रा फिंचेस की फीमेल मटकी में बैठी नज़र आ रही होगी। इसकी वजह ये है कि इसके नीचे आपको 5 एग्स नज़र आ रहे होंगे और आज इसका फर्स्ट चिक यहाँ पर खुल गया और फिर नेक्स्ट डे इसके बाकी एग्स भी खुल गए, मगर अब आपको स्क्रीन पर इसका एक चिक नज़र आ रहा होगा। इसकी वजह ये है कि इसके पहले 3 जो चिक्स थे उनकी डेथ हो गई और आज इस लास्ट चिक की भी यहाँ पर डेथ हो गई है। अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें एंड फॉलो फॉर मोर नेक्स्ट व्लॉग्स।